में लगी गोली ने गोविंदा को भले ही उनके पैरों पर खड़े होने लायक नहीं छोड़ा, लेकिन उनके पैर से निकलने वाली 9mm की गोली ने कई सवाल जरूर खड़े कर दिए हैं। दिव्या भारती, जिया खान, श्रीदेवी और सुशांत सिंह राजपूत फिल्म इंडस्ट्री के कुछ ऐसे नाम हैं जिनकी डेथ को मिस्टीरियस डेथ इन बॉलीवुड का टैग दिया गया है। क्या गोविंदा इस टैग लिस्ट में शामिल होने वाला अगला नाम हो सकते थे? कैसे गोविंदा के पैर से निकलने वाली 9mm की गोली ने उनकी मिसफायर वाली कहानी को झुठला दिया? क्या गोविंदा इस कहानी को सुनाकर किसी को बचाना चाहते थे? क्या वो टेक्निकल पॉइंट्स हैं जो गोविंदा के साथ घटी इस घटना पर शक पैदा करते हैं? कितनी सच्चाई है गोविंदा के दावों में और क्यों हजम नहीं कर पा रही मुंबई पुलिस उनकी इस कहानी को? किस्सा में आज बात इसी पर।